पश्चिम मध्य रेल ने कोरोना वायरस के इन्फेक्शन को रोकने के उपाय के तहत प्रशासन के द्वारा जबलपुर और भोपाल मंडल के स्टेशनों पर बुधवार 18 मार्च से प्लेटफार्म टिकट 10 रुपये से बढ़ाकर 50 रुपये कर दी गई है। पश्चिम मध्य रेल के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी ने बताया कि जबलपुर, कटनी, मैहर, सतना, रीवा, सागर, दमोह, कटनी, मुड़वारा जंक्शन, नरसिंहपुर, पिपरिया, मदनमहल, इटारसी, हबीबगंज, भोपाल और बीना स्टेशनों में प्लेटफार्म टिकट 10 रुपये की जगह 50 रुपये में मिलेगी।